मैं ले रहा हूं खुर्राटे। दोस्तों, आज का विषय भी है खुर्राटे। मैं डॉक्टर एम एल दुल्तनी, सूर्य शक्ति से। दोस्तों, खुर्राटे हमारे जीवन का एक ऐसा अंग है कि हम तो सो रहे होते हैं, लेकिन हमारा पार्टनर्स, हमारे साथ में सोने वाले बच्चे, उनकी नींद हराम होती है, उनको मानसिक तनाव होता है। खुर्राटे एक बीमारी है, हमारी लाइफस्टाइल में आया परिवर्तन है। हम डेली बहुत सारे वीडियोस देखते हैं, बहुत सारे लोगों से घरेलू उपचार भी लेते हैं, दवाइयां भी लेते हैं, अंग्रेजी दवाई भी लेते हैं, होम्योपैथिक भी लेते हैं, लेकिन उसके अंदर उसका फर्क नहीं पड़ता है। जनरली सबको पता रहता है, पानी में हल्दी डालिए, शहद डालिए और गरम गरम पी जाइए, दूध में हल्दी मिला के पी लीजिए, खुर्राटे बंद हो जाएंगे। सैकड़ों वीडियोस के अंदर ये नुस्खे डले हुए हैं और हम उन नुस्खों को रोज रोज देखते हैं और खोल खोल के देखते हैं कि कुछ नई चीज मिलेगी और हम उसके अनुसार अपना उपचार करते हैं, लेकिन हमारे खुर्राटे बंद नहीं होते हैं। तो दोस्तों, आज मैं एक पूरा ये सिस्टम बताना चाहता हूं कि केवल हल्दी पानी पीने से या दूध में हल्दी डालने से या शहद में हल्दी डालने से ये समाप्त नहीं हो सकते। आपको पूरी लाइफस्टाइल की जो कमी है, हमारी जो परेशानियां हैं, हमें क्या क्या करना है, ये स्टेप्स बाय 3 स्टेप्स में मैं आपको बताऊंगा। अगर आपके पास समय नहीं है और आपके परिवार में कोई खुर्राटे ले रहा है, तो इस वीडियोस को यहीं बंद कर दे। पूरा जब आप देखेंगे तभी उसके बारे में जानकारी मिलेगी कि वास्तव में खुर्राटे कैसे बंद हो सकते हैं, और इसमें 100% बंद हो सकते हैं, लेकिन करना तो आपको पड़ेगा। मैं तो आपको तरीका बता सकता हूं, जिन तरीकों से कई लोगों के हमारे यहां आते हैं जिनके खुर्राटे बंद हुए हैं। आपके भी खुर्राटे बंद हो सकते हैं। बस इस वीडियो में आखिर तक आप बने रहे। अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लें। अब मैं आपको बताता हूं, सर्वप्रथम वो बताता हूं कि जिसके तहत में हमको कौन से आसन करना चाहिए जिससे कि हमारे ये खुर्राटे बंद हो सके। और इसके बाद में मैं आऊंगा कि हमारी कौन सी लाइफ स्टाइल में हम परिवर्तन करें, और थर्ड में आऊंगा कि इसका उपचार हम और सहायक रूप से क्या ले सकते हैं। तो प्रथम पार्ट में लेते हैं कि हम अगर खुर्राटे आ रहे हैं, तो मैंने जैसा आपको स्टार्टिंग बताया है, तो उसका मुख्य कारण है हमारे गले के अंदर नली का सिकुड़ना। जब ये गले की नली सिकुड़ जाती है और हमारे शरीर में ऑक्सीजन की कमी होने लगती है, तो फिर हमको खुर्राटे आने लगती है। और कुछ की तो इतनी परेशानी रहती है, कुछ सामान्य तरीके से इस प्रकार से खुर्राटे लेते हैं कि हल्के हल्के से लेते हल्का थक के आए, गलत स्टाइल से सो गए, लेकिन कुछ तो इतनी जोर से लेते हैं कि आखिर में सांसें बंद होने लगती है और वो उठ के बैठ जाते हैं। ऐसे लोगों को अपने फैमिली डॉक्टर्स या किसी डॉक्टर्स की सलाह जरूर लेना चाहिए, क्योंकि जो हम खुर्राटे ले रहे हैं, इन खुर्राटों से हो क्या रहा है कि हमारे शरीर का बीपी बढ़ रहा है, इंटरनल सिस्टम फेल हो रहा है, हम ले रहे हैं, और ऑक्सीजन की कमी होने के कारण जो भी ऑक्सीजन की कमी से हमारे शरीर के अंदर विकार पैदा हो सकते हैं, वो सारे विकार उसके अंदर पैदा हो रहे हैं। तो आवश्यकता क्या है? ऐसे समय में अपने फैमिली डॉक्टर से सलाह कीजिए। अब मैं आपको योगिक क्रियाएं बताना चाहता हूं, जिनके माध्यम से हम केवल ये योगिक क्रियाओं के साथ साथ में आगे जो स्टाइल बताऊंगा उस सबको अपनाते हुए खुर्राटे आप 8 से 15 दिन के अंदर बंद कर सकते हैं। मैं ये नहीं बोल सकता 24 घंटे में बंद हो जाएंगे, लेकिन अगर इस लाइफ स्टाइल को आपने 10 से 15 दिन भी अपनाया, तो आप चाहेंगे कि आपका पार्टनर आपको बताएगा कि आपके खुर्राटों की क्या स्थिति है। तो सर्वप्रथम जीभ है, ये जीभ, ये तालू पे लगाइए, उल्टी करके, और ठाठ को वापस नाक से खींचना, नीचे लाए गर्दन और सांस को ऊपर खींचते हुए गए। ये जहां वाइब्रेशन हुआ, ये जो फेट आया है हमारे इसके अंदर, जब आप खुर्राटे नींद में ले रहे हो उसकी पोजीशन अलग होती है, क्योंकि उस समय ऑक्सीजन की कमी है। इस समय हमारे पास पर्याप्त ऑक्सीजन है।
और ऑक्सीजन से हम वही सिस्टम थी, लोहे को लोहा काटता है और खुर्राटे को ले काटने के लिए हम खुर्राटे ले रहे हैं। यहां महसूस करेंगे ये हिल रहा है। इससे ये गले की नसें खुल जाएंगी और खुल जाएंगी तो हमारे खुर्राटे की कैपेसिटी एकदम स्लो हो जाएगी, क्योंकि ये नली जो है, जो सांस की नली है, इसमें चौड़ापन आएगा। जब आप रात को सोते हुए लेते हो उसमें चौड़ापन नहीं आ सकता, क्योंकि वो कोई एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो आप, वो तो आपके अंदर ऑक्सीजन की कमी हुई, इसके कारण आप ऐसा कर रहे हो। अब दूसरी स्टाइल इसके अंदर आप ये करेंगे कि ये करने के बाद में आप जनरली हम जो है नाड़ी शुद्धि प्राणायाम करते हैं, जो बहनें करती होंगी, भाई करते होंगे, उनको पता है। राइट, लेफ्ट नासिका को बंद करके राइट से ले ले, जिनको खुर्राटे आते हैं वो लेफ्ट को बंद करें, राइट से छोड़ दें। लेकिन इसके अंदर जिनको खुर्राटे आते हैं उनको क्या करना है, एक नासिका से ले रहे हैं, छोड़ते ही छोड़ते जा रहे हैं। हम लेने की स्टाइल स्टार्टिंग से चालू करेंगे, केवल पहले तो लेंगे और फिर और पेट अंदर, चाहे तो जमीन पर बैठ के कर सकते हैं, अगर नहीं बैठ सकते कुर्सी पर बैठ के कर सकते हैं। रीढ़ की हड्डी को सीधा रखें, सांस छोड़ ही रहे हैं, अपने आप सांस अंदर जाएगी, पर्याप्त ऑक्सीजन आएगी आपको। और इसके साथ साथ में अपन तेजी से कपालभाति भी कर सकते हैं। गले से प्रेशर लगाते हुए। तो ये इनमें से जो भी आपको एक दो उचित लगे, जिनको आप कर सकते हैं, आसानी से कर सकते हैं, इसको आसानी से कर सकते हैं। कपालभाति भी आसानी से कर सकते हैं। ये 3 करने के बाद में ये चौथा, हाथ को ऊपर ले जाए, ये हाथ हथेलियां ऐसे लेकर नीचे लाते हुए इसको मोड़ दिया। इस स्टाइल को करिए जी। ये करने के बाद में और आखिरी आप कर सकते हैं सिंहासन, गले को बाहर निकाल के, जीभ को बाहर निकाल के दहड़ना होता है। इतनी जोर से भी मत दहड़िए कि यहां के टिश्यूज कटने लगे। जमीन पर बैठ जाए उसके अनुसार कर सकते हैं, और अगर जमीन पर नहीं बैठ सकते तो खड़े हो जाए। इस तरीके से भी बैठ के हम इस नदियों को शुद्ध कर सकते हैं, बढ़िया कर सकते हैं। और इनको सबको करने के बाद में ये किस समय करना है, एक तो सवेरे करना है और एक रात को करना है। अगर आपने खाना खा लिया है तो आधा पौन घंटा खाना खाने के लिए हो जाओ। रात को कपालभाति मत करो, आपको पेट पिचकाने वाला काम मत करो। कौन सा करना है, खुरनाटे वाले करना है। कर ले, और 2-2 मिनट ये तीनों कर ले। और तीनों करने के बाद में जब ये तीनों कर ले आप, तो आप एक गर्म पानी, एक गिलास में गर्म पानी, ये गिलास में गर्म पानी लिया, 1 चम्मच इसके अंदर हमने हल्दी ले ली,
ये हल्दी मिला दी और हल्दी मिलाने के बाद में इसके अंदर 1 चम्मच आप कोई भी शहद ले लो, हनी मिल जाएगी आपको, मार्केट में मिल जाती है। 1 चम्मच इसके अंदर हनी डाल दें। ये कुनकुना पानी है। इस कुनकुने पानी को आप धीरे धीरे सिप सिप करके पी जाए। इसी जो टिश्यूज वर्क किया है अंदर, केवल इसको रात को केवल पी के सोने से नहीं, पहले आप ये आसन करो और आसन करने के बाद में इसको पी लो, उसका इफेक्ट आएगा। आपने हल्दी और दूध, हल्दी का दूध, अगर ये नहीं है आप हल्दी का दूध पीते हैं तो आप ऐसा कर लें कि दूध में हल्दी डालकर पी लें, शहद मत डालें पर उसके अंदर। लेकिन मैं उत्तम ये बोलूंगा कि आप इसको गर्म गर्म पानी लें, हल्का सा, ज्यादा गर्म हो, थोड़ा सा कुनकुना सा हो, और फिर उसके अंदर हल्दी डालने के बाद में और उसके अंदर 1 चम्मच शहद डालकर और धीरे धीरे सिप सिप करके पिए। एकदम नहीं पीना है, सिप सिप करके। ऐसा गले में रोकते हुए धीरे धीरे जाने दो। ऐसा नहीं धाम धाम पी गए तो ये गले के टिश्यूज में नहीं आया, एक पिया, धीरे धीरे जाने दो। लगभग 1 गिलास पीने में 5 से 7 मिनट लगना चाहिए आपको। आप रात को दोस्तों महसूस करोगे कि वास्तव में आपका गला जो है वो काफी खुला खुला रहा और आपको कम से कम परेशानी आई। इसके अलावा दिन भर आप क्या करें? दिन भर बहुत सारे लोग गुटखा खाते हैं, सारे दिन मुंह में गुटखा रखे रहते हैं। लेकिन खुर्राटे वालों के लिए जो मैंने गुटखा बनाया है वो मैं बताना चाहता हूं। खुर्राटे वालों का गुटखा है मुलेठी। ये मुलेठी है, देखिए इस तरह की मुलेठी मिल जाएगी मार्केट के अंदर। इसको तोड़ के टुकड़ों टुकड़ों में परिवर्तित कर लें, गले के लिए सर्वोत्तम है। और इसको, लकड़ी को इस तरह के टुकड़े को रख के मुंह में रख ले, आराम से इसको एक साइड से पड़ी रहने दे, धीरे धीरे इसका पानी अंदर जाता रहेगा। एकदम को लगा दे, जैसे तंबाकू गुटखा रख लेते हैं, थोड़ा सा निकाला पी लिया, आदत डाल लो, ये गला तर रहेगा, उसमें सूजन नहीं आएगी। और जब गला तर रहेगा तो रात को जब आप रिलैक्स होकर सोएंगे तो उसके अनुसार पर्याप्त ऑक्सीजन आपको मिल सकेगी और आपकी अंदर हृदय पे, फेफड़ों पर उसका इफेक्ट तेजी के साथ नहीं आएगा। तो गुटखा काय का बना के रखना है अपन को? अगर वो गुटखा खाते हैं तो छोड़ दो उसे, और मुलेठी के टुकड़े कर करके उसको रख लो। थोड़ी थोड़ी, अगर मिश्री मुंह में रखना चाहते हो, आपको डायबिटीज नहीं है, थोड़ी सी मिश्री भी साथ में रख लो, थोड़ी सी 2 काली मिर्च भी साथ में रख लो। अन्यथा केवल आप मुलेठी का टुकड़ा ही रखो मुंह में, इतना बड़ा टुकड़ा रख लिया, चलता रहेगा 3, 4, 5 घंटे अंदर चला रहेगा, फिर एक टुकड़ा फिर से रख लो। इतनी बड़ी परेशानी, हजारों लाखों रुपए डॉक्टर के पास खर्च करना पड़ता है। जब हार्ट की परेशानी होती है, हार्ट की बाईपास सर्जरी होती है, तो बहुत सारी परेशानियों से बचने के लिए हमको आवश्यक है कि हम इसको ये भी ट्रीटमेंट करें। तो ये 2 जो मैं ट्रीटमेंट बताए, एक्सरसाइज मॉर्निंग में भी करें और मॉर्निंग के समय भी हल्दी का पानी बना के गर्म गर्म पानी या मॉर्निंग में दूध पी ले। इसके बाद में जब भी मुलेठी मुंह में रखे रहे, खाना खाने के बाद में भी हल्की सी मुलेठी रखें। ज्यादा पानी पिए, पानी कम पीते हैं, इससे भी हमारी लाइफ स्टाइल में परिवर्तन आता है और हमको फर्क पड़ता है। तो पानी को ज्यादा पीना है, सिप सिप करके पीना है, गले में धाम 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 करके नहीं पीना है। पानी ईश्वर का दिया हुआ अमृत है, इसे जितना जितना धीरे पियोगे तो ये वजन, ये जो शरीर है, ये शरीर का जो फैट है, ये कम होगा। मैं चाय की तरह ही पानी पीता हूं। पानी ऐसे पियो जैसे खाना खाते हैं, यानी धीरे धीरे, और खाना ऐसे खाओ जैसे पानी पीते हैं, यानी पानी पीने की तरह खाने को चबा चबा के खाओ। तो ये चीजें, ये स्टाइल्स करेंगे आप। और इसके साथ साथ में जो इसकी परेशानियां हैं, वो परेशानियां हैं नमक। नमक अधिक खाने के कारण हमारे इस गले के अंदर सूजन आती है। विशेष रूप से हम जो समुद्री नमक सफेद खाते हैं, अगर नमक खाना भी है तो थोड़ा सा नमक लो, सेंधा नमक खाओ। 2 चीज आपकी महान दुश्मन है, एक सलाद में नमक डाल के खाना और एक दही में नमक डाल के खाना।
सलाद और दही में नमक डाल के मत खाइए। अगर आपको थोड़ा सा खा सकते हैं तो बिल्कुल गेहूं के दाने के बराबर अगर आप दही में चूना डाल के, जो पान वालों की दुकान पे चूना मिलता है, हम अपने भी आश्रम पे बनाते रहते हैं और लोगों को, श्रद्धालुओं को देते रहते हैं, थोड़ा सा चूना डालेंगे तो कैल्शियम की मात्रा भी पर्याप्त होगी, जिससे भी हमारे खुरनाटे आने की कैपेसिटी कम होती जाती है। तो नमक कम ले, पानी अधिक ले और रात का भोजन कम लेना। रात को अगर हेवी खा के सोए तो ये सारी शरीर जो है, आप तो सो रहे हो और शरीर उसको पचाने में लगा है। रात को खा लिया पनीर, रात को खा लिया तला हुआ पराठे, रात को खा लिया अपन ने इस तरह की चीजें कि जिसके कारण से वो सारा शरीर तो उसको पचाने में लगा हुआ है और अतिरिक्त ऑक्सीजन लग रही है, ऑक्सीजन अंदर पहुंच नहीं रही है, आप बीमार है, सांस से जा नहीं रही है, तो आप खा खुर्राटे लेके बैठ जाते हैं, कभी एकदम आश्चर्यचकित होने लगते हैं और अपने पार्टनर को भी परेशानी में डाल देते हैं। दोस्तों, हमारे भारतवर्ष में एक सर्वे के अनुसार 35 से 40% लोग खुर्राटे लेने लगे। कुछ के खुर्राटे हल्के हैं, कभी कभी लेते हैं, कभी थक के आ गए तो लेते हैं, लेकिन जनरली खुर्राटे लेने की आदतें ज्यादा बढ़ गई। तो उससे बचने के लिए रात्रि के समय एक सोने की स्टाइल होना चाहिए। उल्टे साइड पे हमारा हार्ट होता है, हृदय होता है, और उल्टे साइड में हमको हाथ को पीछे करके और शिथिलीकरण आसन में सोना चाहिए। आप देख ही रहे हैं स्क्रीन पे, ये शिथिलीकरण आसन आ रहा है। इस शिथिलीकरण आसन में आप अगर लेटिए स्टार्टिंग में, और अगर आप पलट रहे हैं तो दूसरी तरफ तकिया, एक मोटा सा तकिया बना के रख लें, जिससे कि आप पीछे की साइड में ना लेट सकें। सीधे सोने की कोशिश मत करें। सीधे सोते हैं तो हमारे फेफड़ों को सांस लेने में दिक्कत होती है। तो इसलिए अपनी लाइफस्टाइल को बदलिए। केवल हल्दी का पानी पीने से या हल्दी का दूध पीने से खुर्राटे बंद नहीं होने वाले। उसके साथ साथ में जो मैंने आपको बताया है, इस वीडियो को 1-2 बार देखिए और देखने के बाद में वो स्टाइल्स पूरी की पूरी सही से करिए। मैं गारंटी के साथ बोलता हूं कि आपके खुर्राटे बंद हो जाएंगे। और अधिक परेशानियां हैं तो अपने डॉक्टर से जरूर सलाह लें। आज इतना ही। ओम ओम।